ऑरेंज इकोनॉमी। ऑरेंज इकोनॉमी का मतलब है क्रिएटिव इंडस्ट्री, जहां आप अपने दिमाग और टैलेंट के बेसिस पर जैसे एनिमेशन, गेमिंग, डिजाइनिंग, कंटेंट क्रिएशन करके देश की जीडीपी को बढ़ाते हैं। ऑरेंज इकोनॉमी क्यों, रेड और येलो क्यों नहीं? जैसे ग्रीन इकोनॉमी का फोकस है इन्वायरमेंट और व्हाइट इकोनॉमी का फोकस है हेल्थ केयर। उसी तरह ऑरेंज इकोनॉमी एसोसिएटेड क्रिएटिविटी और आइडियाज से। इसे पीएम नरेंद्र मोदी ने 1 मई 2025 को मुंबई के विश्व समिट में इसे डॉन ऑफ ऑरेंज इकोनॉमी कहा था। तो संसद में बैठी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने 1 फरवरी 2026 को यूनियन बजट में ऑफिशियली देश की ग्रोथ स्ट्रेटेजी का हिस्सा बनाया और अभी पिछले 2 साल में ये सेक्टर 2.5 लाख करोड़ पार पहुंच गया है। साथ ही सरकार ने 15,000 स्कूलों में क्रिएटर लैब्स बनाने के लिए 250 करोड़ रुपए का बजट एलोकेट किया ताकि आपका टैलेंट ही आपका नौकरी बने। चलो आप कमेंट में ये बता दो ब्लू इकोनॉमी किससे रिलेटेड है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।